क्या लगाना है बेटा? नेबुलाइजर। नेबुलाइजर? हाँ। क्यों बेटा? नेबुलाइजर तो जब लगाते हैं जब कोल्ड हो जाता है, जुकाम हो जाता है, कफ हो जाता है। कफ मुझे हो रहा है क्या? नहीं बेटा, कफ नहीं हो रहा है आपको, आप तो एकदम फिट हो। किसको हो रहा है कफ फिर? किसी को भी नहीं हो रहा है। आपको हो रहा है? नहीं हो रहा है बेटा। मम्मी का? नहीं बेटा, क्यों हमें कफ कर रहे हो? इसलिए करूँगा। हम्म, अब मुझे भी करना कफ। मम्मी को कफ करना है? बेटा मम्मी इतना प्यार करती है आपको और मम्मी को कफ कर रहे हो आप? हैं? आपको कफ करो बस। नहीं बेटा, मेरे को कफ नहीं करना। क्यों नहीं करो? आप मेरी